ये एप्पल के दोनों आईपैड और सैमसंग के इस टैबलेट को जेरी भाई ने जला के और तोड़ के देखा। एप्पल के नए कलरफुल टैबलेट्स की लिक्विड रेटिना डिस्प्ले सिर्फ 15 सेकंड में ही ब्लैक हो गई, पर कुछ टाइम में ये फिर से रिकवर हो जाती है। और ये सेम चीज iPad Pro M1 ये मिनी LED डिस्प्ले में भी देखने मिलती है, पर सैमसंग की AMOLED स्क्रीन 25 सेकंड्स बाद ऐसे व्हाइट होकर परमानेंटली डैमेज हो जाती है। और जब इन गैजेट्स पर प्रेशर डाला गया तो iPad 10 जनरेशन तो सीधा शैटर हो गया। वहीं iPad Pro की स्क्रीन बेंड होकर फ्रेम से निकल एक मुड़े हुए पेपर की तरह दिखती है। वहीं S8 Ultra कमाल कर देता है, सबसे पतला और बड़ा होने के बाद भी ना ये बेंड होता है ना ही शैटर। इसमें टेम्पर्ड लगेगा भैया? टेम्पर्ड लगेगा यहाँ पे? टेम्पर्ड या स्क्रीन गार्ड?